अंकल अब बोले आप वो बताइए। है खूबसूरत जगह है घूमने की, अच्छी जगह है। बहुत अच्छा लगा हमें, पानी बहुत नीट एंड क्लीन है। हमें बहुत अच्छा लगा। अच्छा लगा, फिर भी आइएगा, नेपाल को माया करिएगा, हित प्रेम करिएगा, है ना। लोग भी बहुत अच्छे हैं। नेपाल में यति ठीक गर्छन् सब मात्रै घूम कर मोदी जाएगा। मात्रै खत्म हो। बहुत धर्म स्थल है। लोग भी अच्छे हैं यहाँ के। हमारी बहुत गाड़ी राम्रो में छ। पंचर हो गया था मेरो एउटा तो जैक हमारा खराब हो गया। पार्टनर रहेछ। नेपाली लोग